वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। मेरे बच्चे सारे ठीक ठाक हैं, मैं भी ठीक ठाक हूँ। ईद वाले दिन के लिए जी भी नाश्ता आज मैं तैयार कर रही हूँ। चिकन चीज आलू पाकट। इसके लिए मेरे पास है ये जी चिकन का कीमा है। ये मेरे पास है तकरीबन 1 पाउंड मेरे पास चिकन का कीमा है। इसके लिए मैं थोड़ा सा 2-3 चम्मच इसमें डालूंगी तेल का। बस ये गया तेल। और ये 1-1 टीस्पून इसमें जाएगा लहसुन और अदरक का। ठीक है, बस सूखे करेंगे पहले। छोटे साइज का प्याज बारीक आमलेट कटा के मैंने रखा हुआ है, वो डालूंगी। 2 मिनट इसको बस सूखे करना है, बहुत ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है। ये जाएगा कीमा। ये चिकन का कीमा है, ये बहुत जल्दी पक जाता है। आधा टेबल स्पून इसमें जाएगा नमक का। आधा टेबल स्पून इसमें जाएगा मिर्चों का। थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी काली मिर्च, आधी टीस्पून, और आधी टीस्पून ही जाएगा गरम मसाला, और 1 टीस्पून सूखा धनिया। ये सारी मसाले के अब इसको हम इसी के पानी में तेल हमारा हो गया तैयार कीमा। अब आपने इसमें मेरे पास है ये सॉस टमाटो प्यूरी है, तकरीबन आधे कप के लिए। ये इसको ऐसे आपने डालना है। ये जूसी हमने बनाना है। चलो, ये हरा धनिया और सॉस डाल के आपने भी सिर्फ थोड़ी 2 मिनट पकाना है, क्योंकि हमें इसी तरह का जूसी चाहिए। कीमा हमारा तैयार हो गया भून के, सब कुछ इस तरह बहुत ज्यादा हुचक नहीं करना। सॉस डाल के थोड़ा सा मैंने पकाया, और ये मैंने तकरीबन 700 ग्राम के करीब मैंने आलू लेके इसको मैंने क्रश कर लिया। अब इसको ठंडा पानी डाल के अच्छी तरह माल के इसको अच्छी तरह इसको निचोड़ना है। फिर निचोड़ने के बाद मैं आपको इस तरह मैंने कपड़े में डाल के इसको अच्छी तरह निचोड़ लिया है। इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अगर आप हैंड के साथ अच्छी तरह निचोड़ सकती हैं तो आप अपने हाथ के साथ निचोड़ लें। अब देखिए इसमें कीमा डालना है। उसमें सारे मसाले मैंने डाल दिए हुए हैं। अब मैं जो मुझे चाहिए इसमें आलूओं में उतना ही मैं मसाला डालूंगी। ये 1 टीस्पून इसमें जाएगा नमक का, और आधी टीस्पून ही इसमें ब्लैक पेपर जाएगी। और थोड़ी सी ये चुटकी सी ये लाल मिर्च, थोड़ा सा सूखा धनिया, 1 टीस्पून करीब सूखा धनिया और जीरा, चुटकी सा गरम मसाला। बस ये चीजें इसमें जाएंगी, और साथ ही ये इसमें जाएगा ये 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर, ये 3 चम्मच इसमें जाएगा मैदे के, और ये 2 अंडे। बिस्मिल्लाह। बस सब इसको मैं थोड़ा सा लगाऊंगी तेल। ये मैंने आधा कर लिया, आधा मैं इसके ऊपर डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
इसको चेंज करना है ऐसे, इसके ऊपर भी आपने स्प्रे करना है। ये वो आपके पास स्प्रे वाली बोतल नहीं है तो चम्मच के साथ थोड़ा सा आपने डाल देना बस। इसके हमने इसका सीमा बना के रखा हुआ है ना, ये डालना है इसकी। आप ये यकीन करें इतना मजे का बनता है। आप चाहे तो इसमें कोई सब्जियां वगैरह भी डाल सकती हैं। और सारी चीजें थोड़ी सी आपने डालनी है चीज, जो मजे से ही लेने हैं ना, तो फिर सारी नवातमात पूरे होने चाहिए। ये इसमें गई चीज, इसको हम करेंगे ऐसे, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐसे। ये आपने इस तरह बिस्मिल्लाह, ये देखो कितना प्यारा इधर से पक गया, इधर से भी थोड़ा सा बस हल्के चूल्हे पे आपने रखना है, वरना आलू पके या नहीं, कच्चे आलू हैं ये, बिल्कुल स्लो चूल्हे पे आपने इसको बनाएगा। हमारा ये माशाल्लाह सुबह का ब्रेकफास्ट इतना मज़े का बन के तैयार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो जी अब हम दूसरा बनाएंगे। हमारा नाश्ता हो गया तैयार, मज़ेदार यमी। ये देखो मैं आपको काट के दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह इतना मज़ेदार ये चीज़ी आमलेट बना है, बहुत ही मज़ेदार। ये देखिए आपने भी ऐसे बनाना है और अपनी अम्मा जी को दुआओं में याद करना है, अपने बच्चों को बना के ईद वाले दिन देना है, मज़े कराने हैं। ईद वाले दिन तो मज़े बनते हैं ना बच्चों के, तो मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना।